एक घने जंगल में एक शेर रहता था जो अपनी ताकत के लिए जाना जाता था। एक दिन वो अपनी शाही सैर पर निकला और उसे एक बकरी मिली जो घबराई हुई थी, लेकिन बकरी के साथ एक धीरे धीरे चलने वाली हिरनी भी थी जो दोनों के बीच दोस्ती का सेतु बन गई। शेर ने अपनी ताकत छोड़ी नहीं, लेकिन उसने बकरी और हिरनी को अपना साथ दिया और तीनों ने मिलकर जंगल में शांति